tribulations offered by my father, I was never disturbed. I preached amongst my class friends, whatever possible I have done, but that does not mean I want some benefit. No, I am not a Baniya, Banik, Sabai Banik. So do not offer me any benediction. I am quite satisfied. So the question may be that you are satisfied in spite of undergoing so much trouble, still you are, yes, I am satisfied. Yes, I am satisfied. How? Tadvijja gayana mahamritad magana chitta. Because I have learned by the grace of Narada Muni how to chant your holy name. Tadvijja gayana mahamrita. This chanting of your glorification is mahamrita, a great nectar. Tadvijja gayana mahamrita magna chitta. My chitta, my consciousness is always absorbed in the thought of your glorification. Therefore I am not at all happy. You are not unhappy in spite of so much tribulation given by your father? Yes, I am not at all. This is what. He cannot be unhappy. We see that Prahlad Maharaj was put into so much trouble by his father. Even in this Draupadi, she was put into so much trouble, immediately her sons are killed. But she is, actually she is not unhappy. This is Vaishnava. Vaishnava cannot be unhappy in any circumstance. Ohitukya pratihata. That is explained. Ohitukya pratihata jeno atma samprasidati. If you become situated in Krishna consciousness, then you will be so satisfied that in any circumstances, nobody will be able to give you any trouble. This is Vaishnava. Jena atma samprasidati. Atma, brahma bhuta prasanna atma, na sochati na kankati. There is no question of lamenting. But still, a Vaishnava laments not for his own purpose. Just like Prahlad Maharaj says that na udvije para. Krishna is para, Nisinga Devi is para, the Supreme. Oh, the Supreme, I am not at all disturbed. Na udvije para durattaya vaitaranya. Why? Tadvijja gayana mahamrita vagna chitta. Because by the grace of Narada Muni, I have learned this art. How to chant your holy name? That I have learned. You say the Tadvijja gayana, and I learned another, but whenever I chant, then I am merged into the ocean of nectar. Similar is stated about the Goswamis. Takta tu namasi samandalapati saning sadatucha. We have seen it practically. One big politician in Calcutta, C.R. Das, he was earning 50,000 monthly in those days. 50,000 means, I am speaking, he died in 1925. That means 50 years ago, he was earning 50,000 per month. Now 50,000 means 50 lakhs nowadays. You are so rich man. But on the Congress resolution that the prominent members of the Congress, they should not cooperate with the government, and one of the items of non-cooperation was they should not practice in the British court because there is no justice. That was Gandhi's
it is court, there is no justice. So why should you go there? Don't go. So this year, Das, on the resolution of the Congress, he was one of the prominent members, he gave up. So he had no income. So he had no income. The Congress was giving him 500 rupees pocket expenses because he was such a rich man. So what is 500 rupees for him? He was earning 50,000 rupees and spending. So he could not bear that inconvenience. He died within a year. He was a rich man, he could not provide, and he was very charitable, he was poor. If somebody would come to him, he would say, I have lost my whole income, now I have got this 500 rupees, you can take it. He was such a charitable, he was poor. Anyway, he could not tolerate. But a devotee, just like Rupa Goswami, he also did the same thing. What is that? Takta tu namasi samandala patisani sadat tucham. When he was inspired by Chaitanya Mahaprabhu, he was minister in charge of Nawab Hussain Shah's government, but he decided, what is this nonsense minister? Let me join Chaitanya Mahaprabhu. Space this Krishna consciousness. So he did it. Therefore, about him, it is said, Takta Turnam Asesa Mandala Patisani. He was associated with big men, Mandala Pati. He was a minister. But he gave up. So what is this now? There is nowhere. So if we compare with Siddhartha, he also gave up his income, but he died. But what happened to Rupa Goswami? Naturally, such a rich man, minister, he gave up his position. He should have also died because no income. No, he did not die. That is a defiance. Takta turnamase samandala patisane sada tuchava bhutya dina ganesha kau karunaya kau pina ganthasito. For benefiting the mass of people, what is happening for want of Krishna consciousness to do them good. They become mendicant. Kopina Kanthasita. You have seen the picture of Guru Goswami. A small loin cloth and nothing more. Then he should have died. No. Gopi Bhava Amrita Amrita Hari Magnau Sada. They were enjoying. Enjoying. How the gopis are engaged in Krishna consciousness. The 24 hour thinking, that is Krishna consciousness. So similarly, Prahlad Maharaj says that Tadvijya Gayana Mahamrita Magna, the same philosophy everywhere. What was spoken by Prahlad Maharaj millions of years ago, the same thing was perceived by Rupa Goswami 500 years ago. And same thing can be perceived now also. Tadvijya Gayana Mahamrita Magna Chitta. If you once become merged into the nectarine of chanting the holy name of Krishna, then it always remains happy. There is no doubt about it. Tadvijya Gayana Mahamrita Magna Chitta. So either Rupa Goswami or Prahlad Maharaj or anyone, even up to death, they may face many difficulties, so-called difficulties. A Vaishnava has no difficulties. But we see, just like we see Prahlad Maharaj was in difficulty. Rupa Goswami was in difficulty. He was a minister and he became a mendicant. No, he was not difficult. Raghunath Das Goswami, his father's income was in those days 12 lakhs of rupees. And in Radha Kunda, he lived taking little butter every alternate day.
and Sankha Purvaka Namagana Nadibhi. And he was offering obeisance as also counting. It's like we count chanting, he was counting that I must offer 100 times obeisances. That was. This is Goswami's behavior. A Vaishnava has no difficulty. The same thing is exemplified by Draupadi. She is aggrieved on account of her sons being killed by Ashwatthama. Now she is feeling more for the mother of Ashwatthama, how she would feel if her son is killed. This is Vaishnava. Paradukha dukhi. Kipamudhi jastamaham prabhadde. Vaishnava is paradukha dukhi. Vaishnava has personally no distress. Anywhere he can sit down and chant Hare Krishna, read Srimad Bhagavatam. And where is his difficult? There is Tadbhijjagayana Mahamadavagni Chitta. He has no. But why he takes so much distress? Because Tato Bhimukha Chetasa. Soche Tato Bhimukha Chetasa. Prahlad Maharaj says, I am agreed for the rascals who are not devotees. Tato Bhimukha Chetasa. Vimukha means they are not interested in Krishna consciousness. So if Vaishnava is disturbed, perturbed, how these rascals are suffering so much in material condition, and so how to teach them Krishna consciousness, how to make them happy? This is Vaishnava's concern. Vaishnava concern, personal, there is no concern. Vaishnava is he's not satisfied that because I have no problem, I can chant anywhere and enjoy. No, still Vaishnava takes the risk. As Prahlad Maharaj said, that I do not wish to go alone to Vaikuntha or anywhere, my Lord, unless I can deliver all these lessons. He knew that all the Vimukha Chetasa, these materialistic persons, they are engaged in planning for material happiness. They are working so hard, becoming baffled without any benefit. So Maya, Sukhaya, Bharamu, many, many plants, many, many skyscrapers, buildings, roads and motor cars. What is the real purpose? The purpose is they want to be happy. But that is not possible. Therefore, they are bhimura, rascals. They are going in the wrong way. How to divert their attention to Krishna consciousness? Then they will be happy. These European, American boys, they are coming from rich family. They have, even nationally, they have got big, big skyscraper buildings, motor cars. And why they have come to Krishna consciousness? Because they were not happy. It is a fact. They are not happy. So a Vaishnava can understand this. That outwardly, externally, they may have nice dress or nice building, a nice motor car, but internally they are so unhappy that they rise up to the top of the skyscraper building and fall down, commit suicide. This is his position. Vaishnava can understand that Bharamud Bhato Bhimura. They are making skyscraper building, but there is no happiness. It is simply what is called gorgeous arrangement only, otherwise there is not a drop of happiness. Suchi Tato Bhimukhachetasa. So the feeling of Vaishnava is like that. Similarly, Draupadi is Vaishnavi. She is feeling more than herself, the wife of Dronacharya, mother of Ashwatthama, how she would feel. Therefore, Vaishnava's qualification is Paradukha Dukhi.
personally, a Vaishnava is not unhappy, but a Vaishnava becomes unhappy for others' distress. Para dukkha dukkha. Kipam buddhita samaham prapadde. This is Raghunath Das Goswami's prayer to Sanatana Goswami, Vairagya Vidya. He was feeling obligation to Sanatana Goswami, how Sanatana Goswami taught him Vairagya Vidya. So, Kipam buddhita samaham. This is Vaishnava position. So Kunti, and from ordinary moral point of view, it is said by Chanakya Pandit, Atmavat Sarvabhuteshu Sa Pandit. Anyone who can see in others feeling like himself, if I cut your throat, you will feel pain. How? I know it. Because if you cut my throat, I will feel pain. So, paradukha dukhi, here Kunti is feeling that I am already suffering because my sons are killed. Now why I am going to retaliate? I am going to give the same suffering to the mother of Ashwatthama by killing her son. This is Vaishnava. The Vaishnava is not aggrieved or distressed for her personal interest. And Vaishnava is always feeling how others will be happy. Therefore, Krishna is very, very satisfied with the Vaishnava. Nacha tasmat manusyesu kaschid me priyakrishnama. So you have taken to the vow of Krishna consciousness and trying to preach Krishna consciousness all over the world. We have got little success. One politician in USA, he has remarked that this Krishna consciousness movement is increasing like an epidemic. He has said that. And if we do not check it, one day it may take our government. He has opined like that. So any intelligent man can know what is the ultimate result. Everyone, because mass of people, if they take to Krishna consciousness, then government is yours. That is a fact. And if the Krishna consciousness government is there, no meat eating, no smoking, no illicit sex, somebody knows, the demons will die. That is good. Thank you very much. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada ji bahut hi sundar class diya. Pura theme jo hai, kaun bata sakta hai is lecture ka pura theme kya tha? Haath khada kar diye. वैष्णव इस पर दुख दुखी यस yes, ये
बहुत अच्छा थीम है, वैष्णव पर दुख दुखी। और एक भी थीम निकाल सकते हैं, ये भी अच्छा थीम है जो थोड़ा हमारे लिए और ज़्यादा प्रैक्टिकल है। और एक भी थीम है, ये भी एक थीम है। और एक प्रीचिंग इज द सेंस। ओके, कृष्ण प्रसन्न होंगे जब मैं सोच रहा हूँ। और कुछ हाँ, कैसे हर परिस्थिति में व्यक्ति आनंद में रह सकता है, ये प्रैक्टिकल। सब लोग हम छोटे छोटे चीज़ों से दुखी हो जाते हैं परिस्थिति से, तो यहाँ पे बोल रहे व्यक्ति कैसे भक्त वैष्णव, जो वैष्णव कभी दुखी होता ही नहीं है, कभी प्रॉब्लम में होता ही नहीं है, वो वैष्णव है। ओके, तो वैष्णव का एटीट्यूड क्या है, ये पहले क्लास से बता दिया प्रभु जी ने। वैष्णव जो है पर दुख दुखी होता है, वो अपना पर्सनल डिस्ट्रेसेस को चिंता नहीं करता है, डजंट केयर फॉर सम पर्सनल इंटरेस्ट, वो दूसरे को दुख के देख के दुखी होता है, वो वैष्णव है पर दुख दुखी। ओके, जो कौन व्यक्ति रजोगुण और तमोगुण से प्रभावित रहता है और कौन सत्वगुण से। ओके, जय प्रभु। ओके, थैंक यू। जो असुर होते हैं और रज और तमोगुण से प्रभावित रहते हैं, जो देवता होते हैं वो सत्वगुण से प्रभावित रहते हैं, और असुर जो है रजोगुण और तमोगुण से प्रभावित रहते हैं, ठीक है ना। तो ये भी पर्सनल चेकअप के लिए। निर्गुण क्या है, व्हाट इज निर्गुण। निर्गुण माता जी पीछे, एक कॉर्डलेस पीछे रख सकते हैं। हरे कृष्ण प्रभु जी, जो तीनों गुणों से परे है, जिस और उनमें ना रजोगुण ना तमोगुण और सत्वगुण नहीं होता, वो इन गुणों से परे होता है। अच्छा, ठीक है, थैंक यू। जो तीनों गुणों से परे है, मतलब तीनों गुणों से जो चीज परे है वो निर्गुण है, ठीक है। और कुछ आध्यात्मिक जगत कैसे निर्गुण है, सब कुछ आध्यात्मिक जगत कैसे निर्गुण बोला जाता है, कैसे, मेनली प्रश्न ये। महाजन तू हाथ खड़े कर रहे हैं पहले। आध्यात्मिक जगत में ये जो सतोगुण रजोगुण तमोगुण है, ये इट बिलोंग टू मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड। और जो आध्यात्मिक जगत है उसमें ये सतोगुण रजोगुण तमोगुण नहीं है, शुद्ध सत्व और ये निर्गुण, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड निर्गुण, विदाउट गुण। ओनली फर्स्ट क्लास इज देयर, नो सेकंड क्लास, नो थर्ड क्लास। थैंक यू गुरुया। प्रभुपाद जी बोलते हैं रजो, जैसे कि सतोगुण फर्स्ट क्लास से, रजोगुण सेकंड क्लास, तमोगुण थर्ड क्लास, लेकिन आध्यात्मिक जगत में कोई फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास थर्ड क्लास एग्जिस्ट नहीं करता, सब कुछ वहाँ पे फर्स्ट क्लास है। कृष्ण फर्स्ट क्लास है, उनका बछड़े फर्स्ट क्लास है, गोपी फर्स्ट क्लास है, गोप फर्स्ट क्लास है, सब कुछ फर्स्ट है। आनंद चिन्मय रस प्रतिभावती, सब कुछ आनंद चिन्मय रस है वहाँ पे, तो वहाँ पे भी ऐसा कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। तो एक वैष्णव का फीलिंग क्या होता है इन रिलेशन टू हिमसेल्फ, अपना पोजीशन के बारे में उसका क्या फीलिंग होता है, वो अपने आप को क्या सोचता है। ओ कपिल तो वैष्णव इज नेवर प्राउड ऑफ अबाउट हिज गुण, ही इज ऑलवेज हैप्पी। ओके, और ही इज हंबल, त्रिनादपि सुविचे। हाँ, बोलो आगे। त्रिनादपि सुविचे, वो हमेशा हंबल रहते हैं। हाँ, अपने आप को सबसे लोएस्ट मानता है। ओके, कुछ लोग कोट करें, एक तो ये त्रिनादपि सुनिश्चय न तरुरपि सहिष्णु न मानि न मानतिया कीर्तनीय सतहारी, और क्या प्रभुपाद जी श्लोक कोट करते हैं। ओके, बोलो। कृष्ण कविराज बोलते हैं कि मैं जगाई और मथाई से भी मतलब पतित हूँ, और मैं एक स्टूल के वॉर्म के कीड़े से भी मतलब पतित हूँ।
और जो भी मेरा मुख देखेगा वो उसके जो भी पुण्य कर्म है वो खत्म हो जाएंगे। जो मेरा मुख देखेगा, जो मेरा नाम लेगा, हाँ सॉरी, जो नहीं मेरा नाम लेगा, मुख देखने के बाद नाम ही लेने देखेगा, मुख देखने तो बाद में देखेगा नाम भी ले, नाम है यही ले तारे पुण्य खोए। ठीक है, गुड। तो ये वैष्णव का ऐसे सोच है, आर्टिफिशियल नहीं है, सचमुच ऐसे सोचता है। तो कैसा है, कोई व्यक्ति हर परिस्थिति में आनंदित रह सकता है, इवन बहुत ही कष्टमय स्थिति है फिर भी। प्रभुपाद बताते हैं जैसे प्रहलाद महाराज प्रार्थना करते हुए कह रहे हैं कि त्वद वीर गायन महामृत मग्न चित्ता, कि आपके ग्लोरीज, आपके गुणगान करते हुए मैं इस जो महामृत, महान अमृत का आस्वादन करता हूँ, उसी में मग्न चित्त रहता है, तो फिर व्यक्ति इस जगत के दुख से या डिफिकल्टीज से परेशान नहीं होता। तो जो व्यक्ति पूर्णतः कृष्ण भावना भावित है वो संतुष्ट रहता है हर परिस्थिति में, तो उसको कोई भी व्यक्ति कोई ट्रबल नहीं दे सकता। प्रॉब्लम नो बडी विल एबल टू गिव यू एनी ट्रबल, दैट इज वाई दिस इज वैष्णव, जो कोई ट्रबल दे नहीं सकता। प्रहलाद महाराज को जैसे कि हिरण्यकश्यप को कभी ट्रबल दे ही नहीं पाया, वो कोशिश जरूर किया। अच्छा, प्रभुपाद जी एक बड़ा सुंदर उदाहरण दे रहे, एक लीडर थे कांग्रेस का, सी आर दास, उन्होंने भी सब कुछ त्यागा और रूप गोस्वामी ने भी सब कुछ त्यागा, तो दोनों में कंपेयर कर रहे हैं, और कैसे रूप गोस्वामी, दोनों कंपेयर कर रहे हैं, कौन उठाएगा दोनों? ओके अमित, इसमें बता रहे हैं बोलिए कि जो सी आर दास थे, जो कांग्रेस लीडर थे, तो किस तरह से वो उसमें बताओ जब, स्टोरी अच्छे से, शॉर्ट में नहीं, हाँ, अच्छे खुल के तो वो बताओ। किस तरह से, मीन्स उनका जो सैलरी था वो बहुत ही हाई था उस समय, 50,000 लेते थे किस चीज, क्या क्या काम करते थे? वो पार्लियामेंट, उसमें मेंबर थे वो कांग्रेस लीडर के, एक उससे सैलरी मिलता था? अभी याद नहीं है पूरा। जो सी आर दास थे वो एडवोकेट थे पार्लियामेंट, ब्रिटिश पार्लियामेंट में, सॉरी पार्लियामेंट ब्रिटिश उस कोर्ट में, तो वहाँ पे उनका ये ऑब्जेक्शन था कांग्रेस का कि भी जो ब्रिटिश कोर्ट में जस्टिस नहीं मिल पाता हमको, तो इसलिए उन्होंने सबने वो दिया था, रिजाइन दे उन्होंने दिया। छोड़ दिया, अपने आप छोड़ दिया, नहीं वो पूरे उसने चलाया था प्रोजेक्ट कांग्रेस पार्टी ने, वो रेवोल्यूशन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, हाँ, तो इस तरीके से वो पहले जब वो वहाँ पे एडवोकेट की नौकरी करते थे तो 50,000 पर मंथ अर्न करते थे, और जब उन्होंने नौकरी छोड़ दी तो फिर कांग्रेस उनको जस्ट अपना पॉकेट मनी की तरह 500 रुपये देते थे, तो वो इतने डिस्ट्रेस हो गए, इतने दुखी हो गए कि भाई जो 50,000 कमाता था, जो प्रभुपाद के टाइम का 50 लाख है, अब तो पता नहीं करोड़ों में ही होगा, तो उसके बाद वो इतने डिस्ट्रेस हो गए, इतने दुखी हो गए, पर क्या है कि कोई उनके पास कुछ मांगने आता तो बस वो कहते थे अब तो मेरी सारी नौकरी चलेगी, ये 500 यही ले लो, ऐसे करके वो दे देते थे, तो वो इतने दुखी हो गए कि वो विद इन 1 ईयर वो मर गए। तो पर ऐसे ही रूप गोस्वामी है, रूप गोस्वामी तो वहाँ पे वो वहाँ पे इतने मिनिस्टर थे वहाँ पे बाबू सेन के यहाँ पे, तो वो भी इतना बहुत ज़्यादा अर्न करते थे, बहुत मतलब उनके पास वेल्थ था, पर उन्होंने बिल्कुल छोड़ दिया बिल्कुल ही, उन्हें बाद उनको कोई डिस्ट्रेस भी नहीं हुआ, वो कृष्ण भक्ति में इतने हैप्पी हैं, इतने सुखी हैं, इतने खुश हैं कि कृष्ण भक्ति का प्रचार कर रहे हैं, वो हाँ, ब्लिसफुल लाइफ है। तो ये कंपेयर कर रहे थे प्रभुपाद की, एक मटेरियलिस्टिक पर्सन जब कुछ छोड़ता है तो वो डिस्ट्रेस हो जाता है और दुखी हो जाता है, जैसे कि वो 1 साल में ही चले गए, और सनातन रूप गोस्वामी जो है वैष्णव थे तो उनको इसका कोई डिस्ट्रेस नहीं है, मटेरियल वेल्थ चला भी जाए ही इज ऑलवेज हैप्पी। या बोल दे, गोपी भाव रसा मृताब्दे लहरी कल्लोलो मग्न मुहु, सिमिलर श्लोक आता है, गोपी भाव रसा का अमृत का वो सागर का वो आस्वादन कर रहे थे, जैसे प्रहलाद महाराज भी बोल रहे हैं ना। और एक उदाहरण देते हैं प्रभुपा जी, कौन जो कि ऐसे सब कुछ त्याग कर दिया और उनको कोई डिस्ट्रेस नहीं था। माता जी पीछे, कृष्ण प्रभु जी, रघुनाथ दास गोस्वामी, हाँ, जिनकी मंथली इनके इनकम थी 12 लाख, उनके पिताजी की, उनके हाँ जी पिताजी की 12 लाख थी, फिर उन्होंने उनके तरफ सोचा भी नहीं और उनको सब छोड़ दिया और भगवान जी की भक्ति में लगे रहे, इतना ना छोड़ कोई दिया दिन कि वो दिन 3 दिन में एक बार पर छाँस एक दो पीते बार थे। छांस हाँ लेते जी, थे, और संख्या पूर्वक का वो नाम भी लिखते थे और संख्या पूर्वक दंड भी करते थे वैष्णव का।
तो क्या ये जो उदाहरण हमने सुन रहे हैं इतने, तो आज के समय पे ये क्या पॉसिबल है ऐसा सचमुच कि इतने सारे समस्या होते हुए भी हम हर परिस्थिति में सुखी रह सकते हैं, आनंदित रह सकते हैं? शिवम प्रभु, हरे कृष्ण प्रभु जी। तो प्रभुपाद जी इसमें बता रहे थे जैसे कि प्रहलाद महाराज इतने टाइम पहले, ये मिलियंस ऑफ इयर्स, मिलियंस ऑफ इयर्स पहले इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर पा रहे थे। सेम 500 ईयर्स अगो रूप गोस्वामी और सिक्स गोस्वामी ने इसको एक्सपीरियंस किया, चैंटिंग करते हुए वो सब कुछ छोड़ पाए और साथ ही साथ लोक कल्याण में लगे, प्रचार में लगे। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं कि आज भी हम इसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं अगर हम चैंटिंग पे फोकस करें तो हम उसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं आनंद को फिर। थैंक यू। तो प्रहलाद महाराज मिलियन सब करके वही किया, वही एक्सपीरियंस 500 साल पहले रूप गोस्वामी किया, तो अभी भी वो संभव है, थियोरेटिकल नहीं है। तो वैष्णव को तो कोई समस्या होता नहीं है, तो फिर इतना ट्रबल क्यों लेता है, इतना डिस्ट्रेस क्यों उठाता है? प्रहलाद महाराज अपनी प्रार्थना में बताते हैं, शोचे ततो विमुख चेत स इंद्रियार्थन। तो जो लोग इंद्रियों के भोग में लगे हुए हैं और इतने प्रयास कर रहे हैं तो उनके लिए शोक करता है, पर दुख दुखी। तो वैष्णव औरों के वजह से, औरों को परेशान देख करके दुखी होते हैं। इसीलिए वो प्रयास करता है उनको प्रचार करने के लिए, और उसके लिए जो भी समस्या, लोग क्यों इतना मेहनत कर रहे हैं, इसके पीछे पर्पज क्या है? शिवम प्रभु के, अच्छा इनको तो इन्हें बोला नहीं, परमेश्वर, सॉरी। पीपल वांट टू बी हैप्पी, हाँ सिंपल, दे वांट टू बिकम हैप्पी, बाय इंक्रीजिंग लिविंग स्टैंडर्ड, बाय मेकिंग मेनी मेनी स्काइप्स अप फॉर बिल्डिंग्स, रोड्स, मोटर कार्स एंड ऑल दिस। तो लेकिन सास प्रहलाद महाराज उनको बोल रहे विमूढ़ान, रास्कल्स, मूर्ख, क्यों ऐसे उनको बोल रहे हैं, और वास्तव में कैसे व्यक्ति सुखी हो सकता है? महाजन पूजे, प्रहलाद महाराज की, दिस वॉज द डिजायर ऑफ प्रहलाद महाराज दैट ही शुड नॉट गो बैक टू हिज होम, बैक टू द गॉड हेड, रादर ही शुड टेक ऑल द स्टूपिड पर्सन हु हैव नॉट बीन चांटिंग द होली नेम एंड दे आर द जस्ट रास्कल एंड दे शुड, दे आर नॉट अंडरस्टैंडिंग इट, आई जस्ट वॉन्ट देम, दे शुड ऑल्सो गो बैक एंड दे शुड स्टार्ट रिसाइटिंग दिस। नहीं, मेरा प्रश्न है क्यों उनको प्रहलाद महाराज उनको बिमुढ़ान रास्कल क्यों बोल रहे हैं? That's why, because they have not been chanting this holy, they have not taking the shelter of this holy name. मतलब वो गलत रास्ते में जा रहे हैं, विमुड़ा ने इसलिए बोले, वो सोच रहे कि हम ये कार्य करके सुखी हो जाएंगे लेकिन होगा नहीं वास्तव में, इसलिए उनको मूर्ख बोले, दे आर गोइंग इन द रॉन्ग वे। पंडित कौन है? कपिल प्रभु, क्यों बहुत लोग बोलते हैं पंडित जी? अपनी स्थिति के जैसे, अपनी स्थिति वैसे पंडिता शब्द सीधा सब है जैसे देखता है, क्या अपनी स्थिति जैसी है वैसे दूसरे को देख रहे हैं। जैसे द्रौपदी महारानी है तो वो खुद दुखी है, तो वो देख रही है कि श्लोक याद है, आत्मवत सर्वभूतेषु, तो वो खुद दुखी है, तो वो देख रही है कि अश्वत्थामा मर जाएंगे तो उनके बंदर को कितना दुख होगा। ठीक है, तो सी इक्वल भी आत्मवत सर्वभूतेषु या पश्चाति सब पंडित। थैंक यू प्रॉपर उदाहरण दे, इफ आई कट योर थ्रोट यू विल फील पेन, हाउ आई नो इट नाउ, बिकॉज इफ यू कट माई थ्रोट आई विल फील पेन। तो मैं आपको गर्दन काटूंगा तो आपको कष्ट होगा, मुझे क्योंकि आप मेरा गर्दन काटेंगे तो मुझे भी कष्ट होगा, तो उससे मैं समझ सकता हूँ। वह भगवान श्री कृष्ण क्यों वैष्णव से बहुत संतुष्ट है? वो तो श्री गौर है, श्री गौर हरि को, हरे कृष्ण।
प्रभुपाद बताते हैं भगवत गीता के श्लोक उच्चारण करते हुए 18वें अध्याय 69 नंबर कि न च तस्मान मनुष्येषु कश्चन में प्रिय कृतम है, कि जो भगवान के ग्लोरीज को भगवान की गुणगान सब जीवों तक पहुंचाता है, सबको भगवान की भक्ति में लगाता है, वो भगवान को सर्वाधिक प्रिय है। यस ठीक है, थैंक यू। लास्ट क्वेश्चन, कैसे कृष्ण कॉन्शियस गवर्नमेंट बनाया जा सकता? कौन नहीं खड़ा किया था पहले हाथ में देखता हूँ उसी को देखूंगा पहले। और प्रभु जी हाथ खड़े कर रखे, चलो प्रभु जी कर रहे। कृष्णा कॉन्शियस गवर्नमेंट बनेगी अगर वो भक्त बने और जो चार प्रिंसिपल हैं प्रभुपाद जी के, नो मीट ईटिंग, फिश एटसेट्रा, नशा करना, ये जो भी प्रिंसिपल हैं प्रभुपाद के उनको फॉलो करें स्ट्रिक्टली और कृष्ण कॉन्शियस बने, देन वी नो दे मंस विल डाई, डीमन दे मंस विल डाई। वो कहते हैं ना लास्ट की लाइन है ना, और देन असुर मर जाएंगे और देन सुर जो है ना, थैंक यू, भक्त है ना, यस हां गवर्नमेंट बन। Prabhupada बोल रहे हैं बिकॉज मास ऑफ पीपल इफ दे टेक टू कृष्णा कॉन्शियसनेस देन गवर्नमेंट इज योर, दैट इज अ फैक्ट। सब लोग कृष्णा कॉन्शियस हो गए मास ऑफ पीपल तो ऑटोमेटिकली कृष्णा कॉन्शियस गवर्नमेंट हो जाए, जो भी मिनिस्टर बनेगा प्राइम मिनिस्टर वो सब भक्त होंगे। इसलिए Prabhupada की जय। तो आज की गवर्नमेंट में कौन है प्रभु? Prabhupada जी जय जय कीर्तन करते नहीं, आज की गवर्नमेंट जो हमारी चल रही है वो मैं पता नहीं, नो कमेंट, मुझे पता नहीं जो मैं क्या बोलूँ। I don't know. एक प्रश्न था प्रभु जो है इसमें जो आया कि कृष्णा कॉन्शियसनेस में आते हैं कई सालों तक लोग करते हैं फिर क्यों नीचे चले जाते हैं, व्हाट इज द रीजन? बड़े बड़े सन्यासी भी फॉल डाउन हो जाते सत्संग है, पर सन्यासी तो सत्संग नहीं करते नहीं, कोई भी फतन होने का चांसेस तो हर किसी का रहता है, पर वो तो एवरी टाइम दे आर इन कृष्णा कॉन्शियस। कैसे पता हमें? असल संग तो कई तरीके से हो सकता है, जैसे हम किसी का प्राइवेट लाइफ नहीं देख रहे हैं, किसी का प्राइवेट लाइफ थोड़े ना पता है, मन में क्या सोच रहा है कि थोड़े पता है। तो मेनली शास्त्र असल संग त्याग यही वैष्णव, वो तो ठीक है नहीं, पॉइंट यही है, ये ठीक है नहीं, यही प्रिंसिपल यही है, इसलिए बोला जाता है असल संग त्याग यही वैष्णव आचार। वो तो हर समय ऐसे भक्तों के बीच में ही रहते हैं। भक्तों के बीच में रहना कोई बात नहीं, भक्तों के बीच में हो सकता है फिजिकली, लेकिन पर वो कहीं ना कहीं पे तो कहीं ना कहीं पे असत्संग हो रहा है सटली ग्रॉसली, सबको छुपा के कहीं ना अच्छा। कहीं ना होता है, तभी होता है, या जो प्रभुपाद जी ने हमें प्रिंसिपल दिया है 16 माला चार का, वो कहीं पे ब्रेक हो रहा है, माला नहीं हो रहा है, कहीं तो कुछ तो होता है, कुछ ना कुछ कारण बनता ही है, या किसी या वैष्णव अपराध भी हो सकता है उसके कारण, फिर ये असत्संग वैष्णव अपराध से असत्संग स्टार्ट हो जाता है। मेन तो यही है पूजा लाभ प्रतिष्ठा, हाँ जो भी मेनली उससे क्या होता है कि सारे चीज़ें से फिर असत्संग बढ़ता है, बिना असत्संग कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये सारी चीज़ जो आती है तब फिर असत्संग बढ़ता है। जब हम मान लो कि पूजा लाभ प्रतिष्ठा है तो भक्त लोग हमें अच्छा नहीं लगते हैं, भक्तों का संग अच्छा नहीं लगता, फिर कहाँ किसका संग करेंगे, फिर असत संग करेंगे डिवोट, दैट्स व्हाई ही इज लीविंग। ये मेरा अंडरस्टैंडिंग, बाकी और कुछ बता सकते, प्रभु जी बैठे हैं कृष्ण गांधी प्रभु पीछे बैठे हैं, लेकिन इसीलिए प्रभु जी बोले 10 नाम राज रोज बोलो, क्योंकि अपराध करने से भक्ति रुकता है और कोई रास्ता नहीं है, ये 10 जो अपराध हैं अगर हम फॉलो कहीं नहीं करेंगे तो, वैसे तो शास्त्र कहते हैं भक्ति को रस्से धारा तलवार की धार के ऊपर चलना है, इसलिए हमें बड़ा सावधान रहना चाहिए, 10 अपराध अगर करेंगे तो इमीडिएटली कुछ ना कुछ बाधा आएगी, तो इसलिए मंगल आरती के बाद रोज 10 नाम अपराध बोले जाते हैं, बेसिकली पर्पज यही है
to make people conscious, devotees conscious, कि दस ब्रह्म से बचे और हम बोलते हैं बहु जन्म यदि करे श्रवण कीर्तन तब तन पाइए कृष्ण पदे प्रेमदान. तो ये तो प्रेमदान की बात बात की है, कहीं भक्ति भी रुक सकती है अगर हम थोड़ा सा बरात करेंगे. तो इसलिए हमें डूज एंड जो प्रभुपाद जी विषय था और डूज एंड नोट्स दिया, हम लोग डूज एंड नोट्स नहीं फॉलो करते, इसलिए कहते हैं उत्पाते कल्पते. प्रभुपाद जी की विशेषता क्या है कि डूज एंड नोट फॉलो करने के लिए अपने डिसाइपल्स को जो भी हैं सोसाइटी के मेंबर्स उनको इनकरेज किए, तो उसको अगर फॉलो करेंगे तो तब हो जाएगा, नहीं तो हम देखते हैं प्रभुपाद जी अभी छोड़े तो उसका 10,000 डिसाइपल थे. मुझे याद है 85 की मीटिंग में याद है, वो कहते हैं 500 डिसाइपल है कि सब जा चुके. क्यों जा चुके? जो इतनी सेवा की जिनका वाहेगुरु के नाम है वो चले क्यों गए? इसका मतलब कोई अपराध है और भक्ति रोकने कोई साधन नहीं है. दस अपराध में कोई करेंगे तो भक्ति रुक जाएगी या जैसे कोई ना कोई दोष बन जाएगा. जैसे राजा जड़ राजा भरत का हिरण से शक्ति हुई तो हिरण बनना पड़ा, हालांकि भक्ति उनकी नष्ट नहीं हुई. मगर एक बार तो उनको हिरण का शरीर मिला, उसके बाद वो ब्राह्मण के शरीर मिले तो बड़े सावधान हो गए. तो इसीलिए हमें सावधान रहना चाहिए. जड़ भरत जी का शिक्षा से हमें पता लगता है कि हम थोड़ा सा लूज होंगे तो पतन हो जाएगा. वो भजन साधना सब छोड़ दिए, हिरण के भी कॉशियस हो गए, तो इसे पता लगता है कि हम थोड़ा सा अकेले रहेंगे तो कभी भी खो सकते. इसलिए रामचंद्र संघ मांगे, नरोत्तम दास भक्तों संघ थे, भक्तों संघ से होगा तो धीरे धीरे कहीं दोष आएगा भी तो आपस में दाती पति नाती कोई हमें क्या बेचती और चांस बचने का. अकेले आदमी कभी भी खो जाएगा, पता नहीं लगेगा. इसलिए भक्तों संग रहेंगे और अपराध से वालों करेंगे तो फिर भक्ति बड़ी सुलभ है. नित भगवान कहते कहती है सुसुगम कर दो बाबा, भक्ति सुलभ ही है और राजगुह भी है, सबसे मुश्किल भी है. इसलिए हमारी चेष्टा इसलिए वो कहते हैं, मैं पढ़ रहा था कहीं बुक में, सिंसियरिटी इज अ मेन थिंग, इफ यू आर सिंसियर एवरीथिंग विल फॉलो इटसेल्फ. तो इसलिए वी हैव टू बिकम सिंसियर. सिंसियर मीन डू एंड डोंट फॉलो करने का प्रयास करना चाहिए. जब प्रयास करेंगे सिंसियरली, क्या कहते भक्ति गोपीनाथ मामा निवेदन सुनो सादा सदा का मर तो कुछ ना ही मर, और उधर हमारे जा रहे गा रहे क्या छाया बेगदामी छाया दोस्त सौदी छाया गुण दे दास छाया सत्संग दे हमारा तुम्हारा सक दिया छे अमी तो कंग. ये सारी प्रार्थना अगर हम विचार करें तो अगर प्रार्थना करेंगे तो हम सेव हैं, नहीं तो हम कभी भी भटक सकते. क्योंकि मन तो वन कहते हैं असंशय महाभाव मनो दुर्निग्रह चलो. तो इसलिए हमें सदा शरणागति रहना, भक्तों की भगवान की शरणागति. आज रामचंद्र संग मांगे तंद्रे चरण सही भक्त सने, भक्तों संग रहेंगे तो भक्ति बड़ी सुलभ है, नहीं तो एकाग्र हमारा ना ही बहुत अकेले के बस की बात नहीं है. तो हम प्रयास करें भक्तों संग रहे, अपराध से अपराध से बचेंगे. अगर दिए त्रिनाद बिजु नीचे न त्रो पीछे ना मानी ना मान देना कितने ज्यादा, अगर हम फॉलो करेंगे तो हमारा काम हो जाएगा. फॉलो नहीं करेंगे तो फिर तो उत्पाते कल्पते नहीं. ठीक है जी, हरे कृष्ण. जय जय प्रभुपाद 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 जय प्रभुपाद जय जय प्रभुपाद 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 जय प्रभुपाद प्रभुपाद. श्रीमद् भागवतम की जय. श्रील प्रभुपाद की. संवेद गौर भक्तवृंद की.